तो हेलो भाई लोग, ये देखो ये एक्टिवा 4G का इंजन है और हम इसका पूरा इंजन ओपनिंग कर रहे हैं। क्रैंक व्रैंक सब बाहर निकाल के मैं आपको चेक करवाता हूँ। एक बार इधर का एक बार मौसम चेक करो, तो बाकी मैं आपको इसका पूरा इंजन ओपनिंग करके दिखाता हूँ। फिर देखो उसका एक चेम्बर यहाँ, आर्मेचर कॉइल्स वॉइल सब यहीं पर। बाकी अब ये चेक करो, एक चेम्बर यहाँ है, दूसरा चेम्बर वहाँ है, बाकी सब मैग्नेट फैग्नेट सब वही है। आपको मैं एक चीज दिखाता हूँ, उससे पहले आप ये चीज चेक कर रहा हूँ। और ये देखो इसकी गोलियों की हालत, ये गोलियों की हालत एकदम परफेक्ट है। गोलियों यहीं सब डालेंगे और ये देखो उसका कलर का हालत भी सही है। तो ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं इसका फिटिंग का भी व्लॉग बना के दिखाऊंगा, सब्सक्राइब कर लेना।